माँ एक ऐसा अनमोल रिश्ता है जिसका दुनिया में कोई नेमुल बदल नहीं है। माँ अपनी औलाद के लिए जमाने से टकरा सकती है, अपनी औलाद की खुशी और राहत के लिए दुनिया की हर ताकतवर से ताकतवर चीज से लड़ सकती है। माँ इंसान की हो या जानवर की, माँ माँ ही होती है। मैं कभी बतलाता नहीं, पर अंधेरे से डरता हूँ मैं माँ। माँ की मोहब्बत का ऐसा अनमोल मंजर तब नजर आया जब शंघाई के खेतों में एक किसान ट्रैक्टर चला रहा था। इसे नहीं मालूम था कि आगे जमीन पर चिड़िया के अंडे पड़े हैं। जब चिड़िया ने देखा कि ट्रैक्टर इसके अंडों की तरफ बढ़ रहा है तो एक माँ की अपनी औलाद के लिए मोहब्बत ने जोश मारा और चिड़िया ने अंडों को अपने परों में छुपा लिया और अपने बच्चों के लिए अपने आप को पेश कर दिया। ट्रैक्टर ड्राइवर ने जब ये मंजर देखा तो फौरन ट्रैक्टर रोक दिया और चिड़िया को पानी दिया। हमें भी चाहिए कि अपने वालिदैन की इज्जत और एहतराम करें। शायान मलिक, मीडिया 92, लाहौर।